अगर कार की डोर में किसी का हाथ आ जाए तब क्या होगा? रुको, पहले हम इन्हें ट्राई करेंगे। सबसे पहले मेरी फेवरेट भिंडी की बारी। और भाई ये तो रखते ही खच्चा है। और अब है ये सबका फेवरेट केला। ओ भाई ये तो बहुत बुरी तरह पिचक गया। और अब है खीरे की बारी। और यार इसका नाम तो खीरा है, इसलिए ये तो देखते ही खच्चा है। और लास्ट है इन सबसे पावरफुल गाजर। गाइस अगर ये भी कट जाता है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। यार मैंने सोचा था ये इतनी आसानी से नहीं कटेगा, लेकिन ये भी रखते ही खच्चा है। गाइस बी केयरफुल, ये डोर तो बहुत डेंजर निकला। प्लीज सब्सक्राइब।